एक बार एक कुत्ते को बहुत जोर से भूख लग रही थी। तभी उसे एक रोटी मिली। वह उस रोटी का पूरा आनंद लेना चाहता था, इसलिए वह उसे शांति से बैठकर खाने की इच्छा से रोटी को अपने मुंह में दबाकर नदी की ओर चला गया। नदी पर एक छोटा पुल था। जब कुत्ता नदी पार कर रहा था, तभी उसे पानी में अपनी परछाई दिखाई दी। उसने अपनी परछाई को दूसरा कुत्ता समझकर रोटी छीनना चाहा।